عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين وعلى آلك وصحبه أجمعين نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم صدق الله العظيم ذات الكرام سورة المائدة کی آیت نمبر 41 ایک آیت پڑی ہے آیت تھوڑی طویل ہے شاید آدھی آیت پہ آج گفتگو کریں گے فرمایا یا ایها الرسول اے رسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر تمہیں پریشان نہ کریں وہ لوگ جو کفر میں جلدی دوڑ کے جاتے ہیں من الذين قالوا آمنا بأفواههم ان لوگوں میں سے جنہوں نے یہ کہا کہ ہم ایمان لائے اپنے منہوں سے اپنی زبانوں سے ولم تؤمن قلوبهم حالانکہ ان کے دل مومن نہیں ہیں ومن الذين هادوا اور ان میں سے جو یہودی ہیں سمعون للكذب وہ بہت سننے والے ہیں جھوٹی باتوں کو سمعون لقوم آخرین وہ بہت سننے والے ہیں دوسرے لوگوں کو لم یاتو جو آپ کے پاس نہیں آئے یحرفون الکلم من بعد مواضعه اور وہ اللہ کے کلام میں تبدیلی کرتے ہیں اس کی جگہ سے یقولون اور وہ کہتے ہیں ان اوتی تم حاذا اگر تمہیں یہ بات ملے فخذوه تو اسے لے لینا وان لم تؤتوه اور اگر تمہیں یہ نہ دی جائے فاحذروه تو اپنے آپ کو اس سے بچا لینا یہ جو آیت ہے خیبر کے یہودی بہت مشہور تھے اور بڑے مالدار یہودی وہاں پہ رہتے تھے اور انہوں نے کئی اپنے دفاع کے لیے مضبوط قلعے بنا رکھے تھے اور یہی وجہ ہوئی کہ غزوہ خیبر بہت دیر بعد ہوا اور بہت دیر کے بعد اس علاقے کو فتح کیا گیا لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام اور دعوت دین ان تک پہنچ چکی تھی اور اپنے مذہب پر ہونے کے باوجود بعض چیزوں میں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کو تسلیم کرتے تھے اور آپ کی نبوت کی ایک بہت بڑی دلیل تھی کہ آپ کے دشمن اور آپ کے مخالفین بھی آپ کی امانت دیانت صداقت ان تمام چیزوں کو مانتے تھے قریش مکہ جو آپ کے سخت جانی دشمن تھے وہ بھی آپ کو سچا کہتے تھے امانت دار کہتے تھے اور یہاں تک کہ جب آپ نے ہجرت کی اس وقت بھی آپ کے پاس انہی لوگوں کی امانتیں موجود تھیں
यानी एक तरफ वो आपके जान के दुश्मन है और दूसरा हुजूर के किरदार की अजमत और बुलंदी ये है कि वो खुद ये तस्लीम कर रहे हैं कि आप झूठे नहीं हैं, आप बददयानत नहीं हैं। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत थी कि आपके दुश्मनों ने और मुखालिफिन ने भी आपके किरदार को तस्लीम किया। और यहूदी भी मानते थे, मदीना मुनव्वरा के अंदर यहूदी रहते थे, खैबर के अंदर यहूदी रहते थे। अब खैबर के जो यहूदी थे और इसी तरह फदक का इलाका, वहां पे यहूदी रहते थे। अब ये जो लोग थे बाज अहम मसाइल में वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर आपसे फैसले करवाते थे। और यहां भी एक ऐसा वाकया हुआ कि एक खैबर के अंदर एक मालदार और एक अमीर घरानों के दो आदमियों से जिना सरजद हुआ, यानी एक अमीर घराने की खातून और एक अमीर घराने का मर्द जो शादीशुदा थे और उनसे जिना सरजद हुआ। अब उन्होंने अपने जो उलमा थे, जो उनके मजहबी रहनुमा थे, उनसे जिस वक्त मुशावरत की गई तो वहां पर उनके दरमियान दो ग्रुप बन गए। एक ग्रुप का यह था कि इनको रजम कर दिया जाए और दूसरे लोग ये कहते थे कि नहीं, रजम की सजा नहीं है, बल्कि इनको जिस तरह यहूदियों ने रजम की सजा में तब्दीली कर दी थी और ज्यादा से ज्यादा अगर कोई अमीर घराने का आदमी होता था तो उसका मुंह काला करके उसको गद्दे पे बैठा के शहर में घुमाते थे और इतनी ही सजा होती थी, तो बाज का यह ख्याल था कि यह सजा दी जाए। लेकिन फिर उन्होंने आपस में यह सोचा कि क्यों ना हम मदीना मुनव्वरा में रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राब्ता करके उनसे इस बारे में फैसला करवाया जाए। कुछ ने यह कहा कि क्योंकि हमने यह सुना है कि कुरान जो है वो यहूदियत से या तौरात से उसके अंदर अहकाम बहुत नरम है, बहुत ये इस मजहब के अंदर नरमी बहुत है, तो मुमकिन है वहां रजम की सजा ना हो, कोई और सजा हो, तो हम वहां जाते हैं। और तय ये पाया कि ये सारा काम खुफिया तरीके से किया जाए, बनू कुरैजा से रब्ता किया जाए, क्योंकि यहूदियों के कबीला बनू कुरैजा जो मदीना मुनव्वरा के करीब रहता था उनसे रब्ता किया जाए और उनको साथ उनके कुछ मुअज्जज लोगों को साथ रखकर फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और फिर वहां आपसे ये पूछें कि जिना की सजा क्या है। अगर तो वो ये कहें कि जिना की सजा रजम है तो फिर उसको नहीं तस्लीम करना, वापस आ जाना है और किसी को बताना भी नहीं है। और अगर आप ये कहें कि रजम के अलावा कोई दूसरी सजा है तो फिर उसको मशहूर कर देना है और उसको फौरन कबूल कर लेना है और फिर यहां आकर बताना है कि क्योंकि ये एक सच्चे नबी हैं और उनके ऊपर जो किताब उतरी है वो भी सच्ची किताब है, लिहाजा उसके अंदर ये हुक्म है, तो इस वजह से उसके मुताबिक हमारा फैसला किया जाए, तो इस तरह तुम रजम से बच जाओगे। ये उन्होंने खुफिया मुशावरत की और मुशावरत करने के बाद ये जो मर्द और ये औरत थे जो जिनके ऊपर इल्जाम लगा था या जो जिन्होंने उस गुनाह का इजहार किया था, इनको साथ कुछ लोगों के उनके रिश्तेदारों के इनको भेज दिया गया। अब जब ये लोग मदीना मुनव्वरा पहुंचे, बनू कुरैजा से इन्होंने रब्ता किया और बनू कुरैजा चूंकि सारे यहूदी थे उनमें से कुछ लोगों को इन्होंने साथ रखा, चूंकि बनू कुरैजा के ताल्लुकात मुसलमानों के साथ भी थे और कुछ ऐसे लोगों के साथ भी थे कि जो जिनके साथ उनकी दोस्ती थी और वो उनकी दोस्ती की बुनियाद पर आमतौर पर मुनाफिकत भी किया करते थे, यानी वो मोमिन नहीं थे, दिल से उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था, वो बज़ाहिर इस्लाम का एक इलामती तौर पर अपने ऊपर उसका इजहार करते थे, मुसलमानों के साथ शामिल हो जाते थे, मुख्तलिफ मशावरत में शामिल हो जाते थे और वहां से वो मुसलमानों के राज लेकर वो बनू कुरैजा को पहुंचाते थे, दूसरे यहूदियों को पहुंचाते थे, तो इस तरह उन्होंने इस मौके पर उन लोगों को भी अपने साथ रख लिया। तो ये तीन जमातें बन गई,
एक वो के जो वहां फदक या खैबर से आए थे, दूसरे वो जो बनू कुरैजा के थे, और तीसरे वो जो बज़ाहिर मुसलमान थे लेकिन मुनाफिक थे। तो ये तीन किस्म की लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए। अब जिस वक्त ये वहां पहुंचे और ये मसला पेश किया गया, सवाल ये हुआ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप ये बताएं कि जिना की सजा कुरान में या आपके मजहब में क्या है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क्या तुम मेरा फैसला कबूल करोगे। सबने कहा कि बिल्कुल, और यही तरीका है कि अगर आप किसी को हकम बनाए, यानी अगर दो फरीक है किसी बारे में, उनका आपस में इख्तलाफ हो जाता है, और जिस आदमी को वो अपना फैसला करने वाला या उसको हकम या उसको आर्टिब्रेटर या क्या कहते हैं उसको, हकम वो बनाए, तो तमाम फरीक ये मुत्तफिक होंगे कि वो उसकी बात को मानेंगे। अगर कोई फरीक मुत्तफिक नहीं है तो वो हकम नहीं बन सकता। इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले उनसे पूछा कि क्या तुम मुझे हकम बनाते हो और जो मेरा फैसला होगा वो तस्लीम करोगे। सब ने कहा जी हम आपको हकम बनाते हैं और हम आपका फैसला तस्लीम करेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जना की अगर शादीशुदा लोग जना करेंगे तो उनकी सजा रजम है। अब जिस वक्त आपने ये बताया तो वो घबरा गए और वो कहने लगे जी ये तो नहीं हो सकता है, ये तो बहुत सख्त सजा है, कोई नरम सजा आप हमें बताएं, ये तो इतनी शदीद सजा है कि ये तो हम इससे तो बचने के लिए आपके पास आए। तो आपने फरमाया कि जो आसमानी और इल्हामी किताबें जितनी भी हैं उनके अंदर यही सजा है, इस जुर्म की यही सजा है, इस जुर्म की यही सजा है। आपने इरशाद फरमाया कि क्या बगैर दाढ़ी के एक नौजवान जिसकी रंगत गोरी और सफेद है और वो आलिम है तौरात का, क्या तुम उसको जानते हो जिसका नाम इब्न सूरिया है। तो आपने लोगों ने कहा कि हां हम उसको जानते हैं, बल्कि हमारे नजदीक रूए जमीन के ऊपर इस वक्त उससे बड़ा यहूदियत के अंदर कोई आलिम ही नहीं है, उसको हम अपना बहुत बड़ा आलिम जानते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद फरमाया कि इब्न सूरिया को बुलाया जाए। अब इब्न सूरिया को बुलाया गया, अब वो इनको बहुत बड़ा नौजवान था वो, और अभी तक उसकी दाढ़ी भी नहीं आई थी, और इंतहाई खूबसूरत इंसान था और बहुत अपने वक्त का जहीन, अपना उस दौर का एक बहुत बड़ा आलिम था, अपने वक्त का नौ उम्र और नौजवान आलिम था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और सब यहूदियों को तस्लीम था, बल्कि यहूदी यहां तक मानते थे कि रूह जमीन पर इससे बड़ा शायद कोई और आलिम ना हो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बुलवाया कि उसे बुलाओ और मेरे सामने यही सवाल उसे पूछो जिस पर तुम्हारा एतमाद है या जिसको तुम अपने से सबसे बड़ा आलिम समझते हो, उसको मेरे सामने बुलाओ और मेरे सामने बिठा के यही सवाल तुम उसे पूछो। अब चूंकि मसला ऐसा था कि उनको बुलाना पड़ा, इब्न सूरिया को बुलाया गया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब हाजिर हुआ तो खुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे सवाल किया। आपने फरमाया कि तुझे कसम है उस जात की कि जिसने तौरात को हजरत मूसा अलैहि सलाम पे उतारा, तुझे कसम है उस जात की कि जिसने बनु इसराइल को और हजरत मूसा को कौमे फिरौन से निजात अता की, तुम्हें कसम है उस जात की कि जिसने बनु इसराइल के ऊपर मन और सलवा उतारा, तुम उस जात को हाजिर और नाजिर रखकर यह बताओ कि क्या तौरात के अंदर अगर शादीशुदा मर्द और शादीशुदा औरत जिना करते हैं उनकी सजा क्या बयान हुई है। अब जिस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी कसमें लेकर उससे सवाल किया, कहते कि वो कांप रहा था और सिवाय सच के उसकी जबान से कुछ भी नहीं निकल सका। वो कहने लगा कि मैं भी इसी जात की कसम उठा कर कहता हूं कि तौरात के अंदर जो शादीशुदा मर्द और शादीशुदा औरत अगर वो जना करेंगे उनकी सजा रजम ही बयान हुई है, लिहाजा अब वो सारे के सारे लाजवाब हो और वो उसके खिलाफ हो गए, इब्ने सूरिया के खिलाफ हो गए कि तुमने हमें पहले नहीं बताया, अब यहां आके तुम इसका इकरार कर रहे हो।
तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि बताओ ये तुमने क्यों अहकाम बदले हैं, और इसी इस आयत करीमा के अंदर ये पूरा ये वाकया बयान हुआ कि तुमने ये क्यों अहकाम ये बदले हैं। युहर्रिफून अल-कलिमा मिन बादी मवादी, तुमने ये कलाम के अंदर क्यों तब्दीली की है। तो उन्होंने इब्ने सूरिया ने बयान किया कि इसकी तफसील बयान की कि कोई उनका बड़ा था, कोई बादशाह था, कि उसके किसी अजीज ने या किसी करीबी ने जिना किया और सजा रजम थी, तो उसका क्योंकि एक असर रसूख था, उसने उस वक्त के उलमा को बुलाया और बुलाकर बेशुमार इनाम और इकराम से नवाजा, और उन्हें यह कहा कि इस सजा के अंदर किसी तरह तुम तब्दीली पैदा कर दो ताकि मेरा ये अजीज और मेरा ये रिश्तेदार इस सजा से बच जाए। तो लिहाजा उस वक्त जो मजहबी रहनुमा थे उन्होंने एक तो बादशाही खौफ से और दूसरा एक बहुत बड़ा दुनियावी इनाम हासिल करके उन्होंने इसके अंदर तब्दीली कर दी। लिहाजा उसके बाद से हम बजाय रजम के यही बताते रहे कि अगर किसी आदमी ने जिना किया है तो ज्यादा से ज्यादा उसका मुकारा कर दिया जाए, वरना असल में जो सजा है या असल में जो हुक्म है तौरात के अंदर वो भी यही रजम का है। लिहाजा ये साबित हो गया, और साबित होने के बाद ये फैसला जारी हो गया कि इस मर्द को भी और इस औरत को भी रजम कर दिया जाए। लिहाजा मस्जिद नबी के करीब ही कहते हैं कि इन दोनों को, इस मर्द को भी और इस औरत को भी रजम कर दिया गया, रजम करके खत्म कर दिया गया। बाकायदा तौर पर उस सजा उन पर जारी हुई और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फैसला था उसकी बाकायदा इन्फोर्समेंट की गई या उसको जारी किया गया। अब इस मौके पर जब ये हुक्म जारी हो गया, खुद मुसलमानों में से वो जो मुसलमान जो अपने आप को मुसलमान कहते थे यानी मुनाफिकीन में से, उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फैसले पर तंकीद की। यानी वो लोग जो बजाहिर अपने आप को मुसलमान कहते थे, जो बजाहिर खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते थे, नमाजों में शामिल होते थे, अब लेकिन वो चूंकि मुनाफिक थे और कई मौकों की वो तलाश में होते थे, यानी कोई भी बात होती थी वो बजाय उसको तस्लीम करने के या कबूल करने के वो उस पर एतराज करते थे। अब यहां भी इस फैसले पर, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले पर उन्होंने एतराज किया। यानी बजाय इसके कि यहूदी एतराज करते, बजाय इसके कि वो लोग एतराज करते, खुद इन्होंने सबसे पहले एतराज किया, और उनके इस एतराज करने से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत दुख हुआ। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इस पूरे वाक्य को इस आयत के अंदर जिक्र फरमा कर फरमाया, या अय्युहर रसूल ला यहज़ुनकल लज़ीना युसारिऊना फिल कुफ्र। सुभान अल्लाह, क्या महबूब तुम्हें इन लोगों की ये बातें कि फौरन वो कुफर की तरफ दौड़ के चले जाते हैं, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी फैसले पर एतराज करना ये भी कुफर है, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी फैसले पर एतराज करना, बल्कि कुरान पाक की दूसरी आयतों में ये कहा गया कि दिल में ये सोच भी लेना कि नबी ने यह फैसला गलत किया, ये भी कुफर है। अब आपको ये कहा गया कि आप परेशान न हो इन लोगों की वजह से जो कुफर में दौड़ कर जाते हैं, मिनल्लज़ीना क़ालू आमन्ना बिअफ़वाहिहिम, उन लोगों में से जिन्होंने इजहार किया हुआ कि हम मोमिन हैं, यानी बज़ाहिर मुनाफिकीन ने ये कहा था हम मोमिन हैं, वो आपके साथ होते थे, वो हर तरीके से शामिल होते थे, ये लोग जिन्होंने कह दिया है हम मोमिन हैं और ये कुफर की तरफ दौड़ के चले जाते हैं, इनका कुफर की तरफ दौड़ के चले जाना, आप इससे परेशान ना हो। आमन्ना बिअफ़वाहिहिम, ये जो कहते हैं हम ईमान लाए, ये सिर्फ अपने मुंहों से कहते हैं, अपनी जुबानों से कहते हैं, वलम तुमिन कुलूबुहुम, ईमान इनके दिलों में दाखिल नहीं हुआ है, ये दिलों से मोमिन नहीं है। जो दिल से मोमिन है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी बात पर एतराज नहीं करता, वो अल्लाह के रसूल की हर बात को अल्लाह की तरफ से समझता है, वही इलाही समझता है, हर फैसले को वो अल्लाह की तरफ से समझता है, वो नबी की जात को मौरद इल्जाम नहीं ठहराता है। लिहाजा ये जो लोग कुफर की तरफ दौड़ के जा रहे हैं, उन लोगों में से जो जिन्होंने ये कहा कि हम ईमान लाए और ये ईमान सिर्फ उन्होंने ज़बानी तौर पे कबूल किया है, वलम तुमिन कुलूबुहुम, अभी तक इनके दिल मोमिन नहीं हुए हैं, अभी तक इनके दिल मुसलमान नहीं हुए हैं। तो ऐ महबूब, इन्होंने अगर आपके फैसले पर तनकीद की है और आपको आपके फैसले को तस्लीम करने से इनकार कर दिया है, तो लिहाजा आप इनकी इस बात पे, ये कुफर किया है इन्होंने, ये कुफर की तरफ भाग गए हैं,
ये अमल ऐसा करके ये कुफर की तरफ चले गए हैं, लिहाजा आप इनकी इन बातों से परेशान ना हो। एक लोग ये थे जिनका जिक्र हुआ, वह मिनल्लज़ीना हादु, और उन लोगों में से जो यहूदी हैं जिन्होंने यहूदियत को अख्तियार किया था, यानी ये दूसरे गुरु का जिक्र है, समाउन लिलकज़बे समाउन लिकौमिन आखरीना, ये वो लोग हैं कि जो झूठी बात को ज्यादा सुनने वाले हैं। अब ये लोग, कुछ लोग जो वहां से आए थे, अब चूंकि उनके अंदर भी दो ग्रोह थे, एक का यही मानना था कि ये रजम की ही सजा है, और एक का ये मानना था कि नहीं, रजम की नहीं है। अब सम्माउना लिकौमिन आखरीना, अब ये दूसरे लोगों की बातों को सुनने वाले थे, लम यातू का, जो आपके पास आए ही नहीं है, यानी कुछ लोग वो हैं जो आपके पास आते थे, आपकी बारगाह में आते थे, यानी बनू कुरैजा के लोग जो वहां मदीना मुनवरा में ही रहते थे, और वो आपकी बारगाह में हाजिर होते थे, वो सुनते थे, वो अहकाम इलाही सुनते थे, और फिर भी वो तस्लीम नहीं करते थे और झूठ की तरफ जाते थे, झूठी बात जो उनको बताई जाती थी उसको वो सुनते थे और उसको मानते थे। और दूसरे वो लोग हैं कि जो अभी तक आपके पास आए ही नहीं थे, यानी ये खैबर या फदक के यहूदी जो अभी तक आपके पास नहीं आए थे, लिहाजा ये तीन ग्रोह जिस वक्त आपके पास आए, युहर्रिफून अल-कलिमा मिन बादे मवादी, और जो इन्होंने फैसला वहां पर किया था, एक तो यह है कि कलाम इलाही को तब्दील करना, उस फैसले को तब्दील करना, और दूसरा ये कि यकूलूना इन उती तुम हाजा फखुजू हो, अब उनको जो भेजा गया था ये कहकर भेजा गया था कि अगर तुम्हें वो बात मिले जो तुम चाहते हो, यानी रजम का ना बताया जाए बल्कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई और फैसला फरमाए, तो लिहाजा क्या करना, फखुजू हो, फौरन उसको कबूल कर लेना, फौरन उस फैसले को ले लेना और मशहूर कर देना, और उस शोहरत की वजह से क्या होगा कि हम उस आर और शर्मिंदगी से बच जाएंगे और उस सजा से भी बच जाएंगे, और आइंदा के लिए ये तय कर लेंगे कि इसमें कोई इख्तराफ नहीं है, रजम की कोई सजा नहीं है, लिहाजा हमारे यहां ये बात मुत्तफिका तौर पर तस्लीम कर ली जाएगी। तो अगर नबी वो चीज हमें दे दें जो हम पहले से चाहते हैं तो क्या होगा, इन उती तुम हाजा फखुजू हो, अगर ये तुम्हें दे दिया जाए तो फौरन उसको कबूल कर लेना, वह इन लम तो तव हो, और अगर तुम्हें ये बात ना दी जाए, तुम्हें ये हुक्म ना दिया जाए, यानी अल्लाह के नबी कोई और हुक्म सुनाते हैं, गुज़ना की सजा के बारे में कुछ और हुक्म बताते हैं जिसका हमें फायदा नहीं है या जो हमारा मकसद नहीं है, फ़ख़ज़रू, तो फौरन अपने आप को बचा लेना, उस हुक्म को मानने से, तस्लीम करने से इनकार कर देना। और ऐसे ही उन्होंने किया, लेकिन क्योंकि बात इतनी मशहूर हो चुकी थी, फिर इब्ने सूरिया को बुलाया गया था, और फिर बात तय हो गई थी, और तमाम गवाहियों की मौजूदगी में फिर ये सजा वहां पर जारी हुई, और क्या हुआ कि उन तमाम को इस सब का सामना करना पड़ा। लेकिन इनमें इसमें हुआ क्या इस वाकये में कि मुनाफिकीन का एक मरतबा फिर राज खुल गया, एक मरतबा फिर मुनाफिकीन खुलकर सामने आ गया कि वो जो कल तक अल्लाह के नबी के साथ थे आज अल्लाह के नबी के इस फैसले का इनकार करने लगे, आज अल्लाह के नबी के इस फैसले पर तनकीद करने लगे, और ये कहने लगे कि ये फैसला सही नहीं हुआ, ये फैसला दुरुस्त नहीं हुआ। तो लिहाजा इस वजह से फरमाया गया कि मुनाफिकीन ने कोई ऐसा मौका नहीं छोड़ा कि जहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या अहले ईमान जो सच्चे मोमिन थे उनको उन्होंने तकलीफ पहुंचाने की कोशिश न की हो। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इन लोगों के उस दिली कैफियत को बयान फरमा दिया। तो इसी वजह से कहते हैं कि बाज़ औक़ात इंसान की ज़बान कुछ और कह रही होती है और दिल कुछ और कह रहा होता है, और अहले ईमान के लिए यह है कि इकरारुम बिल लिसान व तस्दीकुम बिल क़ल्ब, कि ज़बान से जिस चीज का इकरार हो दिल उसकी तस्दीक कर रहा हो, अगर दिल उसकी तस्दीक ना कर रहा हो। सहाबा किराम इतने इस बारे में मुहतात रहा करते थे कि बाज़ औक़ात एक सहाबी हुज़ूर की बारगाह में हाजिर होकर कहते यार सलाम, मैं तो मुनाफिक हो गया, खंजरा मुनाफिक हो गया। हुज़ूर ने पूछा क्या हुआ, किस तरह तुम ये क्यों कहते हो? तो वो कहने लगा कि अल्लाह के रसूल, हम आपकी बारगाह में होते हैं तो हमारे दिलों की जो कैफियत है कि हम पे ऐसे महसूस होता है कि जैसे अल्लाह की रहमत का एक नुज़ूल हो रहा हो, और हम इतने महव होते हैं, और जो हमारी सोच और हमारी फिक्र होती है, और जब हम आपकी बारगाह से उठ के जाते हैं तो दिल की वो कैफियत नहीं रहती है, हमारे दिल की वो हालत बदल जाती है। तो मैं ये समझता हूँ कि कहीं मुनाफिक ना हो गया कि आपकी बारगाह में पहुंचूं तो दिल की कैफियत और बाहर जाऊं तो दिल की कैफियत और, यानी इस हद तक फिर सहाबा मुहतात थे कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई हमारे दिल के अंदर ऐसी बात ना आ जाए कि जो शरीयत के खिलाफ हो, जो दीन के खिलाफ हो। इस वजह से फरमाया कि दीन को कबूल करना और ईमान लाना, जुबान से इकरार करना और दिल से मानना, ये दोनों चीजें सिर्फ
जबान से मानना ये निजात के लिए काफी नहीं है, जबान से सिर्फ दीन का ईमान का इजहार करना ये निजात के लिए काफी नहीं है, जबान से ईमान का इजहार करना हुक्मी तौर पर अहकाम शरिया के जाहिर के एतबार से तो काफी होगा कि अगर कोई आदमी या कोई जान या कोई ऐसी बात है और उसमें कोई आदमी कलमा पढ़ लेता है, वो किसी भी तरीके से पढ़े, लिहाजा उसके कलमे को कबूल किया जाएगा, उसको मुसलमान समझा जाएगा। लेकिन निजात के लिए जब तक कोई आदमी दिल से नहीं मानेगा उस वक्त तक मोमिन नहीं होगा। सो निजात उखरवी के लिए जब तक कोई आदमी दिल से नहीं मानेगा, दिल से तस्दीक नहीं करेगा, उस वक्त तक वो मोमिन नहीं हो सकता है। इस और इसी आयत से यह बात साबित है कि वो लोग जिन्होंने जबानों से कह दिया आमन्ना बि अफवाहिहिम, जबानों से तो उन्होंने इकरार कर लिया, कलमा पढ़ लिया कि हम मोमिन हैं, वलम तुमिन कुलूबहुम, कुरान ने यह कह दिया कि उनके दिल मोमिन नहीं है, और जब उनके दिल मोमिन नहीं है तो वो निजात उखरवी के मुस्ताहिक नहीं है। इस वजह से निजात उखरवी के लिए जबान से इकरार भी और दिल से तस्दीक भी, दोनों चीजें जरूरी हैं, दोनों ये रुकन है, ये दोनों रुकन है कि जबान से इकरार भी और दिल से उसकी तस्दीक भी। अगर कोई आदमी दिल से तस्दीक नहीं करता और जबान से इकरार करता है तब भी उसको मुसलमान समझा जाएगा, शरी तौर पर मुसलमान समझा जाएगा, हुक्मी तौर पर समझा जाएगा, लेकिन नजात उखरवी नहीं होगी उसकी जब तक वो दिल से तस्दीक नहीं करेगा, इसलिए कि इंदल्लाह वो मोमिन नहीं है। इंदल्लाह इंदर नास वो मोमिन बन सकता है, इंदर नास वो मुसलमान बन सकता है, लेकिन इंदल्लाह वो मोमिन नहीं है। और इसी तरीके से अगर कोई आदमी दिल से तस्दीक करता है और जबान से इकरार नहीं करता, लिहाजा वो इंदर नास मुसलमान नहीं होगा, इसलिए कि इंदर नास मुसलमान होने के लिए उसका इकरार लिसानी जरूरी है। लिहाजा ये दो बुनियादी चीजें हैं कि जब तक जबान से इकरार और दिल के साथ तस्दीक ना हो उस वक्त तक कामिल ईमान का ना तो इजहार हो सकता है और ना निजात उखरवी के लिए ये चीज उसके लिए काफी हो सकती है। इंशाल्लाह आयत का बकिया आइंदा बयान करेंगे। वाखर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज ये उस्ताद साहब ने